श्रीलंका के दौरे पर पाकिस्तानी क्रिकेटर सलमान मिर्जा को एक खातून को मुबैना तौर पर हिरासत करने के इल्जाम में भारी जुर्माने का सामना करना पड़ा है। सराय के मुताबिक ये वाकया इस वक्त पेश आया जब मकामी होटल के अमले ने टीम मैनेजमेंट से सलमान मिर्जा के रवैये से मुतल्लिक बकाया शिकायत दर्ज करवाई। होटल इंतजामिया का मौक़िफ़ था कि खिलाड़ी ने मुबैना तौर पर एक खातून को हिरासत किया, जिस पर फौरी एक्शन लेते हुए मामले की संगीनी को जांचा गया।